साउंड क्या है। कल हमने कार्डिक साइकिल कंप्लीट की थी और इसके अलावा हमने डिस्कस किया था इफेक्ट ऑफ इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन ऑन कार्डिक साइकिल। तो जो कल हमने डिस्कस किया कार्डिक साइकिल कॉन्सेप्ट, उसकी बेस पे आज हम बात करेंगे ऑल नॉर्मल प्लस एबनॉर्मल हार्ट साउंड के बारे में। लेकिन नॉर्मल और एबनॉर्मल हार्ट साउंड स्टार्ट करने से पहले हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे प्री कॉर्डिंग के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हेडिंग लीजिए प्री कॉर्डिंग। प्रीकॉर्डिंग, यहाँ प्रीकॉर्डिंग की अगर आपसे कोई डेफिनेशन पूछे तो क्या कहेंगे आप? प्रीकॉर्डियम इज द पार्ट ऑफ इंटीरियर चेस्ट वॉल। इट इज अ पार्ट ऑफ इंटीरियर चेस्ट वॉल lying in front of हार्ट। तो प्रीकॉर्डियम किसे कहेंगे? तो बेसिकली प्रीकॉर्डियम इज द पार्ट ऑफ एंटीरियर चेस्ट वॉल। ये सब आपके एंटीरियर चेस्ट वॉल, इस पूरी एंटीरियर चेस्ट वॉल का वो पार्ट जो हार्ट के अगेंस्ट लाई करेगा ना, उसको प्रीकॉर्डियम कहेंगे आप। तो प्रीकॉर्डियम को अंडरस्टैंड इसलिए करना जरूरी है कि इसमें कुछ ऑस्कल्टेटरी एरियाज हैं। तो हम बात करेंगे ऑस्कल्टेटरी एरियाज इन द प्रीकॉर्डियम। नेक्स्ट, ऑस्कल्टेटरी एरियाज। Auscultatory areas in precordium. Auscultatory area in precordium. इसके लिए डायग्राम में ड्रॉ करेंगे इसको, उसमें स्टर्नम और रिब्स को ड्रॉ करेंगे, फिर वहाँ से आप देखेंगे व्हाट आर द डिफरेंट 5 ऑस्कल्टेटरी एरियाज इन प्रीकॉर्डियम। तो प्रीकॉर्डियम में बेसिकली 5 ऑस्कल्टेटरी एरियाज हैं। There will be 5 ऑस्कल्टेटरी एरियाज। हम यहाँ पे स्टर्नम को ड्रॉ करते हैं और लेकिन स्टर्नम के 3 पार्ट्स होते हैं, आप जानते हैं। फर्स्ट पार्ट को मैनिफ्रेम स्टर्नाई कहते हैं। कि फर्स्ट पार्ट इसको मैनिफ्रेम स्टर्नाई कहेंगे। सेकेंड पार्ट को आप बॉडी ऑफ स्टर्नम कहेंगे। थर्ड पार्ट इज द पोस्टेरियर स्टर्नम। तो ये 3 पार्ट्स हैं आपके स्टर्नम के। और आप जानते हैं देयर आर ऑलमोस्ट 12 रिब्स। 12 रिब में फर्स्ट 7 रिब्स ऐसी जो डायरेक्टली स्टर्नम से आके अटैच होती हैं। फर्स्ट 7 रिब्स डायरेक्टली स्टर्नम से आके अटैच होती हैं। उनमें से आइए हम ड्रॉ करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल ये आपकी फर्स्ट रिब है, ये फर्स्ट रिब, ये आपकी फर्स्ट रिब। सेकेंड रिब आप जानते हैं कहाँ अटैच होगी? इस पॉइंट, इस जॉइंट पे। इस जॉइंट का नाम है स्टर्नल एंगुलर फ्लूइस। मैनिफ्रेम स्टर्नाई और बॉडी ऑफ स्टर्नम के दरमियान जो जॉइंट, इसका नाम है स्टर्नल एंगुलर फ्लूइस। तो सेकेंड रिब यहाँ पे आके अटैच है। सेकेंड रिब, इसके बाद नेक्स्ट थर्ड रिब, थर्ड रिब, नेक्स्ट फोर्थ रिब, नेक्स्ट फिफ्थ रिब, जो इंपॉर्टेंट लैंडमार्क वो सेकेंड रिब है। इंपॉर्टेंट लैंडमार्क आपका सेकेंड रिब और ये जॉइंट है। सेकेंड रिब और ये जॉइंट आपका इंपॉर्टेंट लैंडमार्क है।
अच्छा, इसमें आपने जो रिब्स ड्रॉ की वो आपके पास कौन से रिब नंबर 1, सेकेंड रिब, थर्ड, फोर्थ और ये फिफ्थ रिब। देखिए इन 5 रिब्स में टोटल स्पेसेस कितनी है? देखिए 5 रिब्स हैं, तो देखिए ये 5 रिब्स हैं, स्पेसेस कितनी होंगी? 1 2 3 4 स्पेसेस हैं, 4 स्पेसेस जितनी मुझे चाहिए रिक्वायरमेंट मैंने ड्रॉ कर दी है। बाकी इसके अलावा 6 और 7th रिब यहाँ पे डायरेक्टली अटैच होगी, 6th रिब यहाँ पे डायरेक्टली अटैच होगी और 7th रिब डायरेक्टली अटैच होगी। तो ये आपकी 5th रिब, 6th और ये 7th रिब। इसको क्या कहेंगे आप? ये क्या होगी? क्लेविकल। ये क्लेविकल। अच्छा, क्लेविकल फर्स्ट करें तो यहां से यहां तक क्लेविकल है, इसको क्या कहेंगे आप? मिड क्लेविकुलर पॉइंट। यहां से आप इमेजिन लाइन ड्रॉ करेंगे, इस लाइन का नाम होगा मिड क्लेविकुलर लाइन। मिड क्लेविकुलर लाइन, ये आपका क्लेविकल है। तो क्लेविकल के मिड से जो लाइन आपने ड्रॉ की इसका नाम है मिड क्लेविकुलर लाइन। अब देखिए जो स्पेसिस है उनकी अगर आप काउंटिंग कीजिए तो ये फर्स्ट इंटरकोस्टल स्पेस, सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ और ये 6th इंटरकोस्टल स्पेस। इसी तरह ये राइट साइड पे और ये लेफ्ट साइड पे होंगी। 1 2 3 4 5 6। अब देखिए यहाँ पे जो ऑस्कल्टेटरी एरियाज है मैं यहाँ ड्रॉ करूंगा, तो आपने इनको लोकेलाइज करें ये ऑस्कल्टेटरी एरिया है कहाँ पे। ये मैंने फर्स्ट ऑस्कल्टेटरी एरिया ड्रॉ किया है। अगर आपसे कहा जाए इस डायग्राम को देख के बताएंगे ये फर्स्ट ऑस्कल्टेटरी एरिया जो ड्रॉ किया है कहाँ पे, लोकेलाइज कैसे करेंगे इसको आप? ये जो ऑस्कल्टेटरी एरिया को अगर आपने डिफाइन करना उसकी लोकेशन को, तो क्या आप कैसे लिखेंगे सेंटेंस फॉर्म में? इन राइट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस। देखिए राइट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस तो यहां से लेके वहां तक है, तो कहां पे मिलेगी आपको? जस्ट पैरेलल टू राइट पैरास्टर्नल बॉर्डर। पॉइंट क्लियर हो गया? आपको सेंटेंस फॉर्म में लिखने की जरूरत नहीं है, जस्ट अंडरस्टैंड कर लीजिए। बाकी तो डायग्राम है जस्ट क्लियर है। ये पहला ऑस्कल्टेटरी एरिया, इसका नाम के बाद में डिस्कस करते हैं। तो अगर आपसे कहा जाए फर्स्ट ऑस्कल्टेटरी एरिया कहां मिलेगा आपको? राइट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में जस्ट पैरेलल टू राइट पैरास्टर्नल बॉर्डर। देखिए ये स्टर्नम का राइट बॉर्डर है और ये स्टर्नम का लेफ्ट बॉर्डर है, उसके बिल्कुल पैरेलल पड़ा हुआ है आपके पास, ठीक है। ये इसका सेकंड ऑस्कल्टेटरी एरिया, थर्ड ऑस्कल्टेटरी एरिया, फोर्थ ऑस्कल्टेटरी एरिया और ये फिफ्थ ऑस्कल्टेटरी एरिया। ये 5 ऑस्कल्टेटरी एरिया। देखिए जितने भी ऑस्कल्टेटरी एरिया ये आपके इंटरकोस्टल स्पेसिस में, इन तमाम ऑस्कल्टेटरी एरिया को आपसे लोकेलाइज करना तो आप इजीली लोकेलाइज कर सकते हैं। देखिए ये जो फर्स्ट ऑस्कल्टेटरी एरिया मैंने ड्रॉ किया इसका नाम है A1 ऑस्कल्टेटरी एरिया, इसको कहेंगे P2। ये आपके पास A2, ये आपके पास ट्राइकस्पिड एरिया और ये माइटल एरिया। तो अगर आपसे कहा जाए हाउ मेनी ऑस्कल्टेटरी एरिया विल बी इन प्रीकॉर्डियम, देखें हमने डिफाइन किया प्रीकॉर्डियम से मुराद क्या? प्रीकॉर्डियम इज द पार्ट ऑफ, देखें यहाँ पे आपके पास हार्ट होगा, ऑलमोस्ट इस एरिया में आपके पास हार्ट है। तो अगर आपसे कहा जाए व्हाट इज प्रीकॉर्डियम, तो बताइए प्रीकॉर्डियम इज अ पार्ट ऑफ एंटीरियर चेस्ट वॉल लाइन जस्ट इन फ्रंट ऑफ हार्ट, ठीक है। तो प्रीकॉर्डियम इज अ पार्ट ऑफ एंटीरियर चेस्ट वॉल व्हिच इज लाइंग जस्ट एंटीरियर टू हार्ट, उसको प्रीकॉर्डियम कहेंगे। और हैविंग 5 ऑस्कल्टेटरी एरिया, और ये ऑस्कल्टेटरी एरिया के मैंने नाम भी रख दिया आपके सामने। तो अगर आपसे कहा जाए वो 5 ऑस्कल्टेटरी एरिया कौन कौन से, तो क्या क्या नाम लेंगे आप? A1, P2, A2, ट्राइकस्पिड और माइटल, ये 5 ऑस्कल्टेटरी एरिया। तो अगर आपसे कहा जाए फर्स्ट A1 ऑस्कल्टेटरी एरिया, तो ये इसको कहाँ पे लोकेलाइज करेंगे आप? अगर आपसे कहा जाए A1 ऑस्कल्टेटरी एरिया कहाँ पे लोकेलाइज करेंगे? राइट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में जस्ट पैरेलल टू राइट पैरास्टर्नल बॉर्डर, ठीक है। P2 के बारे में क्या कहेंगे आप? लेफ्ट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस जस्ट पैरेलल टू लेफ्ट पैरास्टर्नल बॉर्डर। देखिए सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस जस्ट पैरेलल टू लेफ्ट पैरास्टर्नल बॉर्डर। और A2 के बारे में क्या ख्याल होगा? A2 ऑस्कल्टेटरी एरिया कहाँ मिलेगा? इन थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस जस्ट पैरेलल टू लेफ्ट पैरास्टर्नल बॉर्डर। फिर जो ट्राइकस्पिड एरिया इसको कहाँ लोकेलाइज करेंगे? फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस
जस्ट पैरेलल टू लेफ्ट पैरास्टेनल बॉर्डर, यानी कि लेफ्ट पैरास्टेनल बॉर्डर के पैरेलल 3 ऑस्कुलेटरी एरियाज होंगे। ये आपके सामने, ये आपका लेफ्ट पैरास्टेनल बॉर्डर है, इसके पैरेलल 3 ऑस्कुलेटरी एरियाज हैं इन सीक्वेंस। एक आपकी सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में, सेकंड आपका थर्ड में, और थर्ड आपका फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में। नाम आपके सामने है। और अगर आपसे कहा जाए माइटल ऑस्कुलेटरी एरिया, तो जो माइटल ऑस्कुलेटरी एरिया ये आपका कहाँ पे लोकलाइज होगा? फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में, जस्ट मीडियल टू मिड क्लेविकुलर लाइन। देखिए ये मिड क्लेविकुलर लाइन है, उससे जस्ट मिडली मिलेगा आपको। तो ये आपके ऑस्कुलेटरी एरियाज है। इनको जानना इसलिए जरूरी है, जब भी आपने इन एरियाज को ऑस्कुलेट करना हो तो आपके स्टेथोस्कोप यहीं पे उसके डायफ्राम या बेल अकॉर्डिंगली प्लेस करनी है आपने। और जब भी आपने प्रीकॉर्डिंग को ऑस्कुलेट करना हो तो किसी एक डायरेक्शन से स्टार्ट कर देंगे। अगर यहाँ से स्टार्ट करेंगे फिर यहाँ पे रखेंगे, फिर यहाँ पे, इसके बाद यहाँ पे, और एट द एंड यहाँ पे रखेंगे आप। अगर आपने यहाँ से स्टार्ट करना है तो पहले आप माइटल एरिया को ऑस्कुलेट करेंगे, उसके बाद ट्राइकस्पिड एरिया को ऑस्कुलेट करेंगे, नेक्स्ट A2 एरिया, फिर P2 एरिया, और एट द एंड A1 एरिया को ऑस्कुलेट करेंगे आप। ऐसे नहीं होगा कि कभी आप इसको ऑस्कुलेट करेंगे, कभी इसको, कभी इसको, कभी इसको, ऐसे नहीं करेंगे। इन सीक्वेंस से लेकर हम या यहाँ से चलें ऊपर और इस तरह मूव करें, फिर या तो यहाँ से चल के इस तरह इस डायरेक्शन मूव करें आप। तो आपको ये आइडिया होना चाहिए जहाँ पे ये डायफ्राम ये बेल प्लेस कर रहे हैं आप, तो ये किस एरिया में आपने प्लेस की। और ये जो 5 ऑस्कुलेट एरिया आपने आइडेंटिफाई किए, इससे मुराद क्या है? नहीं, अगर आपने स्टेथोस्कोप को उस डायफ्राम ये बेल आपने A1 ऑस्कुलेट एरिया में प्लेस किया तो यहाँ पे बेस्ट ऑस्कुलेट क्या होगा? यहाँ पे बेस्ट ऑस्कुलेट क्या चीज़ होगी? एओर्टिक कंपोनेंट ऑफ S2। ये आपको याद है, कल पढ़ा था आपने, एओर्टिक वेल्व और पल्मोनिक वेल्व जब क्लोज होंगे तो S2 हार्ट साउंड सुनाई देगी ना। और आपने नोट किया था S2 हार्ट साउंड, S2 कंपोनेंट, एओर्टिक कंपोनेंट और पल्मोनिक कंपोनेंट। अगर आपसे कहा जाए कि S2 हार्ट साउंड के एओर्टिक कंपोनेंट को बेस्ट ऑस्कुलेट करना हो तो कौन से एरिया पे ऑस्कुलेट करेंगे आप? A1 ऑस्कुलेटरी एरिया पे, ठीक है। यानी कि इस एरिया में किसको ऑस्कुलेट करेंगे? एओर्टिक वेल्व की तमाम एब्नॉर्मलिटीज को, नॉर्मल और एब्नॉर्मलिटीज को यहाँ ऑस्कुलेट करेंगे आप। एओर्टिक यानी कि एओर्टिक एरिया से जो एओर्टिक वेल्व से जो भी चीज ओरिजिनेट करी उसको यहाँ पे ऑस्कुलेट करेंगे, सिवाय एक चीज की, उसको यहाँ पे A2 एरिया पे ऑस्कुलेट करेंगे। और आप जानते हैं A2 एरिया पे क्या ऑस्कुलेट करेंगे? मर्मर ऑफ एओर्टिक रिगर्जिटेशन। तो यहाँ पे जो A2 एरिया है इस पे AR का मर्मर ऑस्कुलेट करेंगे। इसके अलावा एओर्टिक एरिया से जितनी भी नॉर्मल या एबनॉर्मल हार्ट साउंड सुनाई देंगी वो सब आप A1 ऑस्कुलेट एरिया पे ऑस्कुलेट करेंगे आप। याद रहेगा आपको, ये A1 से जितने भी एओर्टिक वेल्व की एबनॉर्मलिटीज हैं, ये नॉर्मल साउंड्स हैं, एओर्टिक वेल्व की जितनी भी नॉर्मल या एबनॉर्मल साउंड वो सब के सब कहाँ पे ऑस्कुलेट करेंगे? एट A1 ऑस्कुलेटरी एरिया, एक्सेप्ट एओर्टिक रिगर्जिटेशन। उसका मर्मर बेस्ट ऑस्कुलेट कहाँ होगा? A2 एरिया पे। देखिए जब भी कहा जाए ना प्लेस डायफ्राम और बेल ऑन एओर्टिक एरिया, सिंपल एओर्टिक एरिया कहा जाए तो उससे मुराद A1 ऑस्कुलेटरी एरिया अनटिल अनलेस प्रूवन अदरवाइज। अगर आपसे एग्जामिनर की कमांड दे प्लेस द डायफ्राम और बेल ऑन एओर्टिक एरिया ऑफ द प्रीकॉर्डियम, तो आपने कहाँ प्लेस करनी है? A1 या A2 पे? A1 अनटिल अनलेस स्पेसिफाइड, ठीक है, जब तक वो स्पेसिफाई ना करें। अगर सिंपल आपसे कहा जाए एओर्टिक एरिया को ऑस्कुलेट करें तो आपने A1 को ऑस्कुलेट करना है, क्योंकि एओर्टिक वेल्व की जितनी भी नॉर्मल साउंड्स और एबनॉर्मल साउंड यहीं ऑस्कुलेट होंगे, सिवाय एक एओर्टिक वेल्व की एबनॉर्मलिटी, दैट इज एओर्टिक रिगर्जिटेशन, वो आपको A2 एरिया में सुनाई देगी। ये चीज़ क्लियर हो गया। अब इसके अलावा अगर आपसे कहा जाए जो पल्मोनिक वेल्व की तमाम नॉर्मल और एबनॉर्मल साउंड्स हैं वो बेस्ट ऑस्कुलेट कहाँ होंगी? P2 एरिया पे। यानी कि पल्मोनिक कंपोनेंट ऑफ S2 हार्ट साउंड को बेस्ट ऑस्कुलेट करना हो पल्मोनिक एरिया। अगर आपने पल्मोनिक वेल्व स्टेनोसिस रिगर्जिटेशन का मर्मर बेस्ट ऑस्कुलेट करना हो पल्मोनिक एरिया। ये चीज़ क्लियर हो गया आपको। इसके अलावा देखिए जो ट्राइकस्पिड वेल्व है उसका स्टेनोसिस हो, रिगर्जिटेशन हो, या वहाँ से नॉर्मल जो साउंड S1 हार्ट साउंड प्रोड्यूस हो रही है उसको बेस्ट ऑस्कुलेट करना हो तो ट्राइकस्पिड एरिया। ये ट्राइकस्पिड एरिया पे बेस्ट ऑस्कुलेट क्या कुछ होगा आपको? ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस का मर्मर बेस्ट ऑस्कुलेट यहाँ पे होगा। ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन का मर्मर बेस्ट ऑस्कुलेट ट्राइकस्पिड एरिया पे होगा। इसके अलावा ट्राइकस्पिड कंपोनेंट ऑफ S1 हार्ट साउंड बेस्ट ऑस्कुलेट यहाँ पे होगा। ये चीज़ क्लियर हो गया आपको। तो मुझे बताइए फिर माइटल एरिया पे क्या मिलेगा? वो तमाम नॉर्मल या एबनॉर्मल हार्ट साउंड्स जो माइटल वेल्व से प्रोड्यूस होंगी वो बेस्ट ऑस्कुलेट कहाँ होंगी? माइटल वेल्व पे। इसका मतलब अगर आपसे कहा जाए माइटल कंपोनेंट ऑफ S1 को अगर आपने बेस्ट ऑस्कुलेट करना हो तो आपकी स्टेथोस्कोप सीधी कहाँ जानी चाहिए? माइटल एरिया पे जानी चाहिए। अगर आपसे कहा जाए माइटल वेल्व स्टेनोसिस, माइटल वेल्व रिगर्जिटेशन या माइटल वेल्व का प्रोलैप्स, माइटल वेल्व प्रोलैप्स का मर्मर
बेस्ट ऑस्कल्टेट करना तो आपके स्टेथोस्कोप कहाँ डायरेक्टली जानी चाहिए, माइटल एरिया पे जानी चाहिए। ये चीज़ क्लियर होगी आपको। अब देखिए अगर मैं स्टेथोस्कोप यहाँ पे रखूँ और आवाज़ सुनाई दे, यहाँ पे रखूँ यहाँ पे रखूँ, आवाज़ सुनाई दे लुप डुप लुप डुप लुप डुप लुप डुप लुप डुप, यहाँ पे रखूँ तो आवाज़ सुनाई दे लुप डुप लुप डुप लुप डुप, क्या फ़र्क है दोनों में? लुप डुप तो दोनों जगह सुनाई दी है ना, क्या डिफरेंस महसूस किया आपने? देखिए जो लुप थी उसकी इंटेंसिटी लाउड कहाँ थी, इन दो एरियाज पे, जो लुप S1 है और डुप S2 है। देखिए जो आपने लुप और डुप की मैंने आवाज़ सुनाई आपको, लुप की इंटेंसिटी ज़्यादा कहाँ सुनाई दी आपको, माइटल और ट्राइकस्पिड एरिया पे। नो डाउट यहाँ पे डुप भी सुनाई दे रहा था, लेकिन लुप आपकी इंटेंसिटी में ज़्यादा थी और डुप इंटेंसिटी में लो थी आपके पास। जबकि जब आपने स्टेथोस्कोप यहाँ रखी तो फिर आपको लुप आपको इंटेंसिटी में लो सुनाई दी और डुप आपको इंटेंसिटी में ज़्यादा सुनाई दिया। देखिए मैं फिर करके दिखा दूँ ताकि आप अप्रिशिएट करें। देखिए जब आप स्टेथोस्कोप यहाँ रखेंगे इन दो एरियाज पे तो आवाज़ कैसे सुनाई देगी, लुप डुप लुप डुप लुप डुप। जब आवाज़ स्टेथोस्कोप यहाँ रखें तो आवाज़ कैसे सुनाई देगी, लुप डुप लुप डुप लुप डुप। देखिए हमारा डुप ज़्यादा है और यहाँ लुप ज़्यादा है। और देखिए ये जो दो एरियाज है ना, इनको आप कहते हैं ऑस्कल्टेटरी एरिया ऑफ द बेस ऑफ द हार्ट। अगर आपसे ये कहा जाए बेस ऑफ द हार्ट को ऑस्कल्टेट करें तो इससे मुराद क्या होगा, आपने A1 और P2 एरिया को ऑस्कल्टेट करना है। ये जो A1 और P2 एरिया ये कहाँ पे, बेस ऑफ द हार्ट पे है। तो अगर आपसे कहा जाए बेस ऑफ द हार्ट को ऑस्कल्टेट करें, अगर एग्जामिनर आपको ये कमांड दे दे ऑस्कल्टेट द बेस ऑफ द हार्ट, तो आपने किन दो एरियाज को ऑस्कल्टेट करना है, A1 और P2 एरिया को। तो ये A1 और P2 एरिया ये दोनों बेस ऑफ द हार्ट पे हैं। ठीक है, तो बेस ऑफ हार्ट को अगर आपने ऑस्कल्टेट करना है A1 ऑस्कल्टेट एरिया और P2 एरिया, तो जब भी आपसे कहा जाए एग्जामिनर कमांड दे आपको ऑस्कल्टेट द बेस ऑफ द हार्ट ऑफ द पेशेंट, तो आपके स्टेथोस्कोप कहाँ जाने के, पहले A1 एरिया पे जाने के, फिर P2 एरिया पे चले जाएंगे। A1 एरिया पे क्या सुनेंगे आप सब जानते हैं, ठीक है, स्वाई एओर्टिक रिगर्जिटेशन सब कुछ वहाँ सुनाई देगा। और P2 एरिया पे क्या सुनाई देगा, पल्मोनिक वेल की तमाम नॉर्मल प्लस एब्नॉर्मल साउंड आपको P2 एरिया पे बेस्ट ऑस्कल्टेट सुनाई, ठीक है। और आपसे कहा जाए कि आपने अगर S2 को बेस्ट ऑस्कल्टेट करना, बेस ऑफ द हार्ट को आप ऑस्कल्टेट करेंगे या एपेक्स ऑफ द हार्ट को बेस्ट ऑस्कल्टेट करेंगे। देखिए आप जानते हैं मेन कंपोनेंट ऑफ S1 हार्ट साउंड इज माइटल कंपोनेंट। ये जो माइटल वेल का एरिया इसको आप एपेक्स ऑफ द हार्ट भी कहते हैं। अगर आपसे कहा जाए एपेक्स ऑफ द हार्ट को ऑस्कल्टेट करें तो किस एरिया को ऑस्कल्टेट करेंगे, माइटल एरिया। तो माइटल एरिया जो इसको आप एपेक्स ऑफ द हार्ट भी कहेंगे आप, ठीक है, वो बेस ऑफ हार्ट ये एपेक्स ऑफ हार्ट। तो अगर आपसे एपेक्स ऑफ हार्ट बेस्ट ऑस्कल्टेट करने के लिए कहा जाए तो स्टेथोस्कोप कहाँ रखेंगे आप, माइटल एरिया पे। अगर आपको बेस ऑफ द हार्ट बेस्ट ऑस्कल्टेट करने के लिए कहा जाए तो स्टेथोस्कोप कहाँ होगी, A1 और P2 एरिया पे, ठीक है। तो आपके एपेक्स ऑफ द हार्ट पे क्या बेस्ट ऑस्कल्टेट होगा, S1, और बेस पे क्या होगा, S2। भूल रहा हूँ ना, A फॉर एपेक्स, A फॉर एक, एपेक्स पे क्या ऑस्कल्टेट होगा, एक, और एक से मतलब क्या S1 हार्ट साउंड। B फॉर बेस, B फॉर बाय, बेस पे क्या ऑस्कल्टेट होगा, बाय 2 यानी सेकंड हार्ट साउंड। यानी कि देखिए डिफरेंट कमांड्स हैं, हर चीज़ बेसलाइन नॉलेज आपके पास हो, कमांड कैसे भी दी जाए तो आपको मैनिपुलेट करने आना चाहिए। देखिए चीज़ें यही हैं, बस डिफरेंट बुक्स ने डिफरेंट तरह से मैनिपुलेट करके थोड़ा घुमाया हुआ होता है। लोग पढ़ते हैं अच्छा वहाँ तो कुछ लिखा था, यहाँ कुछ लिखा, वहाँ कुछ लिखा। मैंने सब चीज़ें जहाँ जहाँ लिखी थी सब आपके सामने प्रेजेंट कर दी मैंने। तो अगर आपसे कहा जाए एपेक्स ऑफ द हार्ट को बेस्ट ऑस्कल्टेट करें, माइटल एरिया। अगर आपसे कहा जाए कि एपेक्स ऑफ द हार्ट में कौन सी साउंड बेस्ट ऑस्कल्टेट होगी तो क्या कहेंगे, S1 हार्ट साउंड। अगर आपसे कहा जाए S1 हार्ट साउंड एपेक्स से बेस्ट ऑस्कल्टेट होगी या बेस पे तो क्या कहेंगे, एपेक्स पे। अगर आपने सेकंड हार्ट साउंड को बेस्ट ऑस्कल्टेट करना होगा, कहाँ बेस्ट ऑस्कल्टेट होगी, बेस ऑफ द हार्ट साउंड पे, बेस ऑफ द हार्ट पे। तो बेस ऑफ द हार्ट में कौन कौन से ऑस्कल्टेट एरियाज आते हैं, A1 और P2। अगर आपने पल्मोनिक कंपोनेंट ऑफ S2 हार्ट साउंड को बेस्ट ऑस्कल्टेट करना तो स्टेथोस्कोप कहाँ होनी चाहिए, P2 पे। अगर आपने एओर्टिक कंपोनेंट ऑफ S2 हार्ट साउंड बेस्ट ऑस्कल्टेट करना तो कहाँ होनी चाहिए, A1। अगर आपसे कहा जाए एओर्टिक एरिया को बेस्ट ऑस्कल्टेट करना तो किस एरिया को ऑस्कल्टेट करेंगे आप, A1 को, until unless specified otherwise या until unless proven otherwise। जब तक आपको कहा ना जाए, स्पेसिफाई ना किया जाए, आपने इसी को आपने एओर्टिक एरिया कंसीडर करना है, इसको आपने एओर्टिक एरिया कंसीडर नहीं करना। अगर आपसे कहा जाए ऑस्कल्टेट एओर्टिक एरिया तो आपने A1 को ऑस्कल्टेट करना, ना कि A2 को आपने ऑस्कल्टेट करना। ये सिंपल कमांड समझ में आ गया आपको। नेक्स्ट, अच्छा देखिए स्टेथोस्कोप आपने देखी होगी। स्टेथोस्कोप में ये क्या चीज़ है, इसको क्या कहेंगे आप, लिख लीजिए आप, ये डायफ्राम है। और ये क्या चीज़ है, ये बेल है। और ये क्या ट्यूबिंग, और ये आपके ईयरपीस, ऐसी है ना।
तो देखिए ये बेल और ये डायफ्राम, आप जानते हैं जो बेल है, बेल विल बी यूज टू ऑस्कल्टेट लो पिच साउंड्स। अगर लो पिच साउंड्स को ऑस्कल्टेट करें तो इसे यूज करेंगे, बेल को यूज करेंगे आप। और डायफ्राम को कहाँ यूज करेंगे? हाई पिच साउंड के लिए। ये हाई पिच साउंड के लिए, हाई पिच साउंड। अगर आपसे कहा जाए नॉर्मली हाई पिच साउंड कौन सी है तो बताएंगे S1 और S2। S1 और S2 ये हाई पिच साउंड्स हैं। और ये किसके लिए? लो पिच साउंड के लिए, लो पिच साउंड। और अगर आपसे कहा जाए लो पिच साउंड कौन सी तो बताएंगे S3 एंड S4। S3 और S4 ये लो पिच साउंड्स हैं और S1 और S2 हाई पिच साउंड्स हैं, ठीक है। तो अगर आपने लो पिच साउंड S3 और S4 को बेस्ट ऑस्कल्टेट करें बताएं बेल, आप स्टेथोस्कोप कौन सा पार्ट यूज करेंगे? बेल। और अगर आपने हाई पिच साउंड S1 और S2 को बेस्ट ऑस्कल्टेट करें तो डायफ्राम, स्टेथोस्कोप कौन सा पार्ट यूज करेंगे आप? डायफ्राम यूज करेंगे। ये चीज़ क्लियर हो गया आपको? अच्छा मुझे बताएं, कभी आपने ये स्टेथोस्कोप देखी है आपने? देखिए कभी स्टेथोस्कोप ऐसे? इसमें तो डायफ्राम है, बेल तो है ही नहीं। इसमें सिर्फ सिंपल गैप में डायफ्राम में, बेल तो है नहीं इसमें। तो इसको कहते क्या है? इस स्टेथोस्कोप को कभी देखा आपने? तो इसको भी क्या कहते हैं? कार्डिक स्टेथोस्कोप। इसका नाम है कार्डिक स्टेथोस्कोप। अच्छा ये इसको कार्डिक स्टेथोस्कोप क्यों कहते हैं? जबकि इसमें बेल तो है नहीं। और जब इसमें बेल नहीं तो बताएं लो पिच साउंड S3 और S4 को फिर कैसे ऑस्कल्टेट करेंगे? इसमें तो सिंपल डायफ्राम में, बेल तो है नहीं इसमें। जी क्या चीज? नहीं वो 2 ट्यूब्स, बात दफा आपको सिंगल ट्यूब के सभी ऐसी स्टेथोस्कोप मिलते हैं। सिंगल ट्यूब के सभी आपको कार्डिक स्टेथोस्कोप मिलते हैं। अच्छा 2 ट्यूब से क्या फायदा होगा? जी चलिए वो एम्पलीट्यूड की बात करें, हम तो बीच की बात कर रहे हैं। ऐसी स्टेथोस्कोप सिंगल ट्यूब के सभी दिखाई देती है आपको। और आप जानते हैं जो आपका बेल है वो तो लो पिच साउंड S3 S4 के, इसमें तो बेल है ही नहीं। अब बताएं कार्ड ये है भी इसका नाम भी क्या है? कार्डिक स्टेथोस्कोप। कार्डियोलॉजिस्ट के पास मिलेगी आपको। तो अब कार्डियोलॉजिस्ट ने इस स्टेथोस्कोप से अगर लो पिच साउंड S3 S4 को ऑस्कल्टेट करो कैसे करेगा? बहुत सिंपल है। देखिए ये जो डायफ्राम है, ये डायफ्राम भी बन जाएगा।